हेलो एवरीवन, दिस इज सुवर्णा एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल डेस्टिनेशन। सो इस चैनल पर मैं अलग अलग हेल्थ रिलेटेड डिसीज कंडीशन एक्सप्लेन करती हूँ। तो इसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है कफ। कफ यानी कि खांसी। तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि खांसी क्या है, देन इसके कोजेस क्या है, कोजेस यानी कि कारण क्या है, देन इसके सिम्टम्स क्या है, सिम्टम्स यानी कि लक्षण क्या है, डॉक्टर क्या इन्वेस्टिगेशन एडवाइस करते हैं, क्या ट्रीटमेंट एडवाइस करते हैं, इसकी पूरी जानकारी आज मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखना। कफ कफ यानी कि खांसी। खांसी आना बहुत ज़रूरी है हमारे हेल्थ के लिए, क्योंकि जब खांसी होती है तो हमारे जो एयरवे है यानी कि जो सांस नलिका है ये क्लियर होते हैं। हम लोगों को खांसी क्यों होती है? क्योंकि समटाइम धूल जाती है और जो भी डस्ट पार्टिकल है वो हमारे गले में जाता है और गले से हमारे लंग्स में जाता है और हमारे लंग्स को इन्फेक्शन हो जाता है। बट हम लोगों को खांसी रहेगी और स्पूटम भी आते हैं यानी कि म्यूकस भी बाहर आता है, तो अच्छी बात है, क्योंकि हम लोग बाहर से जो धूल और जो भी वेस्ट यानी कि डस्ट पार्टिकल इनहेल करते हैं तो वो म्यूकस तो बाहर आता है। और ये म्यूकस नॉर्मली सबको प्रेजेंट रहता है। और ये म्यूकस क्या काम करता है, तो बाहर से जो हम लोग धूल इनहेल करते हैं यानी कि अंदर लेते हैं और जो अदर डस्ट पार्टिकल है वो भी हम लोग इनहेल करते हैं। तो जो म्यूकस है, ये म्यूकस जो भी धूल है या जो भी डस्ट पार्टिकल्स है तो ये खांसी थ्रू बाहर निकालता है और हमारे लंग्स को क्लियर रखता है। हमारे फेफड़े के अंदर जो एयरवे है, एयरवे यानी कि सांस नलिका है, तो ये क्लियर हो जाते हैं और हम लोगों को ब्रीथिंग के लिए कुछ दिक्कत नहीं आती है। तो खांसी आना बहुत ज़रूरी है हमारे हेल्थ के लिए। बट जिस पर्सन को बहुत दिनों तक यानी कि 10 डेज हो गए, 15 डेज हो गए कंटिन्यू खांसी है, तो वो एक सीरियस कंडीशन हो सकती है। अगर आप लोगों को बहुत दिन तक खांसी है और पसीना भी आता है, देन ब्रीथिंग डिफिकल्टी भी हो रही है, देन फीवर भी आता है, फीवर यानी कि बुखार भी आता है, तो डॉक्टर के पास जाके डॉक्टर ने जो भी ट्रीटमेंट एडवाइस किया है वो टाइम पर लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे तो हमारे लंग्स खराब भी हो सकते हैं और लंग्स रिलेटेड जो भी डिसीज कंडीशन है वो होने का ज़्यादा चांसेस रहता है। कफ्स के 2 टाइप्स है, यानी कि खांसी के 2 प्रकार है। एक तो अक्यूट कफ्स, देन सेकेंड है क्रोनिक कफ। अक्यूट कफ यानी कि 3 डे 4 डे या 1 वीक तक वो चला जाता है और क्रोनिक कफ यानी कि लॉन्ग टर्म तक हम लोगों को खांसी होती है, तो उस खांसी को हम लोग क्रोनिक कफ बोलते हैं। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कफ के कोजेस क्या है, कोजेस यानी कि कारण क्या है, क्यों हम लोगों को कफ होता है। तो फर्स्ट हम लोग अक्यूट कफ के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि 3 डेज या 4 डेज या 1 वीक डेज तक की जो खांसी रहती है उसके बारे में अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि उसके हम लोग अभी कोजेस देखने वाले हैं। कोजेस यानी कि कारण देखने वाले हैं। इसमें क्या होता है, जिस पर्सन को नॉर्मल कोल्ड या फ्लू होता है इस वजह से ये खांसी होती है। देन जिस पर्सन को फीवर आता है, फीवर यानी कि बुखार आता है, तो बुखार के वजह से भी खांसी होती है। देन जिस पर्सन को न्यूमोनिया है तो न्यूमोनिया के वजह से भी ये हम लोगों को खांसी होती है। देन जिस पर्सन को ब्रोंकाइटिस है, ब्रोंकाइटिस यानी कि हमारे लंग्स में, लंग्स यानी कि जो फेफड़ों है, तो ये फेफड़े में ब्रोंकाइटिस रहते हैं, आप लोग पिक्चर में देख रहे हैं, तो ये ब्रोंकाइटिस को इन्फेक्शन हो जाता है, इस वजह से भी हम लोगों को कफ होते हैं। कफ यानी कि खांसी होती है। और अगर आप लोगों को लैरेंजाइटिस रहेगा, लैरेंजाइटिस यानी कि हमारा जो लैरेंस है तो लैरेंस को इन्फेक्शन रहेगा, तो इस वजह से भी हम लोगों को खांसी होती है। देन जिस पर्सन को लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन रहेगा तो वो पर्सन को भी कफ होते हैं। कफ यानी कि खांसी होती है। ये जो कफ है तो ये कफ वायरल इन्फेक्शन के वजह से भी हम लोगों को होते हैं। तो ये थे अक्यूट कफ के कोजेस, कोजेस यानी कि कारण। अभी हम लोग क्रोनिक कफ के कोजेस देखेंगे, कोजेस यानी कि कारण देखेंगे। क्रोनिक कफ में क्या होता है, तो जो पर्सन कंटिन्यू लॉन्ग टर्म तक स्मोकिंग करता है तो वो पर्सन को भी ज़्यादा चांसेस रहते हैं ये कफ होने के, कफ यानी कि खांसी होने के। देन जिस पर्सन को टीबी है, टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस है, तो इस वजह से भी कफ होते हैं। देन जिस पर्सन को अस्थमा की बीमारी है तो अस्थमा के वजह से भी ये कफ होते हैं। और जिस पर्सन को गैस्ट्रो एसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज रहेगा वो पर्सन को भी ज़्यादा चांसेस रहता है ये खांसी होने के। क्यों इसमें खांसी होती है, क्योंकि जो लोग खाना खाते हैं तो ये खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता है, एसिडिटी होती है और ये एसिडिटी ट्रेवल्स करके थ्रोट में आते हैं, थ्रोट यानी कि गले में आती है, तो इस वजह से भी खांसी होती है। और जिस पर्सन को सीओपीडी रहेगा, सीओपीडी यानी कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज रहेगा,
तो वो पर्सन को भी ये खांसी होती है। जिस पर्सन को मेडिसिन की एलर्जी रहेगी यानी कि दवाई की एलर्जी रहेगी तो वो पर्सन को भी खांसी होती है यानी कि कफ होते हैं। और जिस पर्सन को लंग कैंसर रहेगा यानी कि फेफड़ों का कैंसर रहेगा और जिस पर्सन को लंग्स को फंगल इन्फेक्शन रहेगा तो इस वजह से भी खांसी होती है। देन थ्रोट डिसऑर्डर्स रहेगा यानी कि गले में कुछ प्रॉब्लम रहेगा तो इस वजह से भी ये हम लोगों को खांसी होती है। देन जिस पर्सन को डस्ट की या किसी की भी एलर्जी रहेगी तो एलर्जी के वजह से भी हम लोगों को खांसी होती है। तो ये थे कफ के कोजेस यानी कि कारण। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कफ के सिम्टम्स क्या है, सिम्टम्स यानी कि लक्षण क्या है। तो इसमें फर्स्ट है कोल्ड होता है, देन फ्लू होता है और हम लोगों को बहुत खांसी होती है। देन फीवर भी आता है, फीवर यानी कि बुखार आता है, इन्फेक्शन की वजह से हम लोगों को बुखार आता है। देन चेस्ट पेन भी होता है और हम लोगों को बहुत सारी खांसी होती है। और जब भी हम लोग खांसी करते हैं तो स्पूटम आता है और किसी किसी को खांसी करते समय जो स्पूटम आता है, जो म्यूकस आता है तो उसमें ब्लड भी प्रेजेंट रहता है यानी कि खून भी प्रेजेंट रहता है। देन किसी किसी का वेट लॉस भी होता है और नाइट स्वेटिंग होती है। स्वेटिंग यानी कि पसीना आता है। ये वेट लॉस और पसीना क्यों होता है? क्योंकि किसी किसी पर्सन को टीबी का प्रॉब्लम रहेगा यानी कि ट्यूबरकुलोसिस का प्रॉब्लम रहेगा तो वो पर्सन का जो वेट है यानी कि वजन है तो ये कम हो जाता है और नाइट को पसीना भी आता है। अगर आपको ऐसा होता है तो डॉक्टर के पास जाके दिखाना बहुत जरूरी है। और खाना निगलने के लिए दिक्कत आती है, लाइट हेडेक भी होता है और बॉडी एक भी होता है। देन है हार्टबर्न भी होता है। हार्टबर्न यानी कि जलन होती है। देन किसी किसी को जब भी वो लोग खांसी करते हैं और जो म्यूकस आता है तो ये येलो कलर का रहता है और ग्रीन कलर का भी रहता है। तो ये थे कफ के सिम्टम्स यानी कि लक्षण। अगर आपको इसमें से कौन सा भी लक्षण दिखाई देता है तो इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाके दिखाना बहुत जरूरी है। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि डॉक्टर क्या इन्वेस्टिगेशन एडवाइस करते हैं। फर्स्ट तो पूरी हिस्ट्री चेक करते हैं, आपको कितना दिन से खांसी है ये डॉक्टर सब हिस्ट्री लेते हैं। देन फिजिकल एग्जामिनेशन चेक करते हैं, इसमें आपका वाइटल साइन सब चेक करते हैं। अगर आप लोग को नॉर्मल कफ है यानी कि नॉर्मल खांसी है तो डॉक्टर सब एंटीबायोटिक और जो भी कफ सिरप है वो एडवाइस करते हैं, जरूरत पड़ती है तो। देन ज़्यादा पानी पीने के लिए एडवाइस करते हैं। और अगर आप लोगों को बहुत दिन से खांसी है तो डॉक्टर चेस्ट एक्सरे एडवाइस करते हैं। चेस्ट एक्सरे क्यों एडवाइस करते हैं? क्योंकि हमारे लंग्स को कितना इन्फेक्शन हुआ है, एक ही लंग्स को इन्फेक्शन है या दो लंग्स को इन्फेक्शन है, ये अच्छे से डॉक्टर चेक करते हैं। हमारे चेस्ट को कितना इन्फेक्शन स्प्रेड हुआ है ये एक्सरे में क्लियर दिखता है, इसलिए डॉक्टर चेस्ट एक्सरे एडवाइस करते हैं। देन LFT भी करते हैं। LFT यानी कि लंग फंक्शन टेस्ट भी करते हैं, ये एक ब्लड टेस्ट है। देन स्पूटम टेस्ट भी करते हैं और अदर ब्लड इन्वेस्टिगेशन भी करते हैं। अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन वाइज वो पर्सन को डॉक्टर इन्वेस्टिगेशन एडवाइस करते। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट एडवाइस करते। अगर आप लोग को नॉर्मल खांसी है तो डॉक्टर ज्यादा पानी पीने के लिए एडवाइस करते हैं और रेस्ट एडवाइस करते हैं। अगर आप लोग को बहुत दिन से खांसी है तो डॉक्टर एंटीबायोटिक मेडिसिन भी स्टार्ट करते हैं, नेबुलाइजेशन भी स्टार्ट करते हैं। आप लोग को ब्रीथिंग डिफिकल्टी है तो ब्रीथिंग डिफिकल्टी कम करने के लिए सम स्टेरॉइड मेडिसिन भी एडवाइस करते हैं। अगर आप लोगों को अस्थमा है तो वो अस्थमा के लिए सम इनहेलर भी एडवाइस करते हैं। अगर आपके रिपोर्ट टीबी रहेगा या न्यूमोनिया है तो अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट वाइज डॉक्टर आप लोगों को ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोगों को बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहेगा तो डॉक्टर एंटीबायोटिक मेडिसिन भी स्टार्ट करते हैं और कफ सिरप भी स्टार्ट करते हैं। यानी कि अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन वाइज वो पर्सन को डॉक्टर ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। अभी लास्ट हम लोग डिस्कस करेंगे प्रिवेंशन में जो लोग ज्यादा स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग अवॉइड करना बहुत जरूरी है। जिस पर्सन को डस्ट से एलर्जी है तो वो भी डस्ट अवॉइड करना बहुत जरूरी है। ज्यादा पानी पीना है और जिस पर्सन को नॉर्मल कफ है तो स्टीम इनहेलेशन भी बहुत जरूरी है। आप लोग घर पे स्टीम ले सकते हैं। देन जो भी पर्सनल हाइजीन है यानी कि हैंड वॉश, क्लीन नैपकिन यूज करना ये भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है। देन हेल्दी डाइट भी लेना बहुत जरूरी है। डेली एक्सरसाइज भी करना बहुत जरूरी है। तो ये था आज का टॉपिक कफ यानी कि खांसी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो ये मेरा वीडियो शेयर करो, लाइक करो और सब्सक्राइब करना मत भूलो।